अस्सलाम वालेकुम। जी, तो यूनुस इंस्टीट्यूट पर आपको खुशामदीद। आज के इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि कनाल पटवारी के टाइपिंग टेस्ट का एक नए कनाल सर्कल का जो रिज़ल्ट है वो अनाउंस कर दिया गया है। इस रिज़ल्ट के अंदर आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी और खुशखबरी की बात भी है, वो भी मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। और आपने परेशान नहीं होना, जिन बच्चों का भी इज़्ला के टाइपिंग टेस्ट नहीं आए, वो हिम्मत रखें, इंशाल्लाह जल्दी टाइपिंग टेस्ट आने वाले हैं। तो अगर चैनल पर आप नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि आने जितनी भी वीडियोज़ आता है टाइमली पहुँचती रहें। जैसे कि आपको पता है, मैंने अपने चैनल पर इंटरव्यू की तैयारी शुरू करवाई है फ्री ऑफ कॉस्ट। आप जाके लेक्चर देख सकते हैं। अभी तक 5 लेक्चर अपलोड हो चुके हैं और इंशाल्लाह लास्ट डेट होने से पहले पहले सारे लेक्चर्स अपलोड कर दिए जाएंगे। जी, तो हम चलते हैं रिज़ल्ट की तरफ। कितने कैंडिडेट से कितने लोगों ने क्वालिफाई किया, एक सेट के अगेंस्ट किया, 5 लोगों को ही बुला रहे हैं। जी, तो अभी हम जाके देखते हैं। जी, तो बीपीएससी की जानब से 15 जुलाई को ये रिज़ल्ट अनाउंस किया गया है। आज 16 जुलाई है, तो मतलब कल 15 जुलाई को ये रिज़ल्ट अनाउंस किया गया था, जिसके अंदर बखर कैनाल सर्कल जो है, बखर उसका अनाउंस किए गए हैं। जो जितने बच्चों ने क्वालिफ़ाई किया फॉर इंटरव्यू के लिए, तो इसमें 110 बच्चों ने क्वालिफ़ाई किया है फॉर इंटरव्यू के लिए। और इसमें बहुत ज़्यादा शॉकिंग बात ये है, वो मैं आपको लास्ट में चल के बताता हूँ कि ड्रॉनी बात आप लोगों के लिए है। अब टोटल 39 सीटें थी, 39 सीटें थी, जिसमें से 6 पोस्ट रिजर्व्ड है वुमेन कोटा के लिए, बाकी बच की थी 33। 2 पोस्ट रिजर्व्ड है मिनॉरिटी के लिए, बाकी बच की 31। एक रिजर्व्ड है स्पेशल की, बाकी 30 बच गई, और 8 हैं एम्प्लॉयज़ की, बाकी 22। अगर हम 22 को 5 से मल्टीप्लाई करें तो बन गई 110 सीटें। 110 कैंडिडेट्स को उन्होंने बुलाया फॉर इंटरव्यू के लिए, और उन्होंने कहा कॉल अप लेटर फॉर इंटरव्यू विल बी अपलोडेड ऑन द वेबसाइट ऑफ द पीपीएससी एज पर द अप्रूव्ड स्केड्यूल। कैंडिडेट विल आल्सो बी इन्फॉर्म थ्रू एसएमएस एंड ईमेल। वो कह रहे हैं कि इंटरव्यू इन लोगों का कब होगा, उसके लिए उन्होंने उनको वो कह रहे हैं कि आपको मेल आ जाएगी, आपको एसएमएस आ जाएगा। द कैंडिडेट विल बी इंटरव्यूड, जिनका इंटरव्यू होगा, इफ़ दे are found eligible at the time of interview as per duly notified condition of advertisement and service rule, it will be obligatory for the candidates to bring original academic certificate and related documents at the time of interview as being intimated to them through PPSC website, SMS and email shortly। तो वो कह रहे हैं कि भाई अगर जब आप लोगों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा तो आप लोगों के लिए ये लाजमी है कि आप अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स और आपको जो लगते हैं, जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए, वो आपने लेकर जाने हैं पीपीएससी ऑफिस में खुद जब इंटरव्यू देने जाएं, और आपको इसका मैसेज और ईमेल आ जाएगी। तो ये कैंडिडेट्स जिनको हमने देख लेते हैं। सबसे पहले 1 से लेकर जी 20 तक ये हैं, दैन 21 से 29 तक ये हैं, फिर 30 से 47 तक ये हैं, दैन हमारे पास 64, दैन हमारे पास 81 तक, दैन हमारे पास 86, 87 टू 105, दैन 1010, और 11 कैंडिडेट्स ऐसी हैं जो वुमेंस हैं जिन्होंने क्वालिफाई किया है फॉर इंटरव्यू के लिए। 11 कैंडिडेट सीरियल नंबर 11 से लेकर 11 टू 18, और उसके बाद 89, 91 एंड 99। उसके बाद मिनॉरिटी कोटे के अंदर किसी ने नहीं किया, स्पेशल पर्सन के अंदर किसी ने नहीं किया, और एम्प्लॉयज़ चिल्ड्रन कोटा के अगेंस्ट सिर्फ एक कैंडिडेट जो सीरियल नंबर 81 है उसने क्वालिफाई किया। अब यहाँ पर अगर 7 देखें ना, 8 सीट सिर्फ फॉर एम्प्लॉय चिल्ड्रन कोटा के लिए, यहाँ पर 7 कैंडिडेट्स अगर और होते तो वो 7 ये 8 के 8 को लिए एक बड़ा अच्छा अपॉर्चुनिटी थी। और वो यहाँ पर कह रहे हैं कि ये रिज़ल्ट है ना, ये एरर, इसमें कोई एरर भी हो सकता है। तो बाकी ये चीज़ें नीचे वाले पढ़ने के लिए काबिल ने आपके लिए नहीं ज़रूरी हैं। अब यहाँ पर आपको मज़े की बात यह है कि बच्चे बहुत से कन्फ्यूजन हो जाते हैं कि सर अभी लास्ट में जैसे पीपीएससी पहले यहाँ पर कहता था कि अपने डॉक्यूमेंट्स भेजें, लेकिन अभी पीपीएससी नहीं कह रहा। तो इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यही है कि पीपीएससी ने कहा है कि अब आपने डॉक्यूमेंट्स भेजने नहीं है पीपीएससी को। अब जब आपको मेल आएगी इंटरव्यू के लिए तो तब आपने अपने डॉक्यूमेंट्स खुद लेकर आने हैं। जी हाँ, आपने खुद लेकर जाने हैं। और ये आपके पास रिज़ल्ट इसमें देखें ना कि जितने भी बच्चे हैं 110 के 10, ये सारे के सारे ओपन मेरिट पर भी क्वालिफाई किए हैं। ये सारे सारे ओपन मेरिट पर, अगर इनको ओपन मेरिट के अगेंस्ट ये जैसे कि ये 11 फीमेल्स हैं, अब ये 11 फीमेल्स हैं, इन्होंने ओपन मेरिट पर भी क्वालिफाई किया है और इन्होंने वुमेन कोटा के अगेंस्ट भी। अब देखें, अगर 6 सीटें हैं जैसे कि हमारे पास वुमेन कोटा की, तो 6 कैंडिडेट फीमेल्स यहाँ से क्वालिफाई कर जाएंगी, और बाकी जो 5 है अगर उन 5 को वो मेरिट पर अगर आती हुई इंटरव्यू के बाद अगर वो सूटेबल हुई तो बाकी जो 5 है वो ओपन मेरिट से भी क्वालिफाई कर जाएंगी और उनके लिए सीट पक्की हो जाएगी। ये था हमारे पास आज का वीडियो, जिसके अंदर हमने देखा बकर कैनाल सर्कल का इंटरव्यू। बाकी जैसे भी इंशाल्लाह कोई अपडेट आती है मैं आपको वीडियो के थ्रू बताता रहता हूँ। आप मेरा व्हाट्सअप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल मैंने इस यूट्यूब चैनल के बारे में लगाया हुआ है। दुआ में याद रखिएगा। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।